अस्सलाम वालेकुम वशीपाल भाइयों की हाल है। ठीक हो? उम्मीद करना तुसी ठीक ठाक हो। तुसी वेख रहे हो मेरा रांझा डेयरी फार्म यूट्यूब फेसबुक ते टिकटॉक चैनल। आज तारीख है 10/11/4/26। हाज़र लोकेशन सालम इंटरचेंज तो कुठियाला शेखा तो मियाँ वाल रांझा कब्रिस्तान नाल हेठली साइड ते डेरा शहद वड़ैच दा ओदे ते खड़ी है वैड़ी है पैड़ा सूआ स मुँह चो 4 दांदे इंपोर्टेड फ्रीजियन है। माशाल्लाह बड़ा ही खूबसूरत और कमाल दा जानवर है। 10-15 दिन नजर लेंदी है, तसल्ली आप कर लो। थोड़ी थोड़ी सर उसका थाना वाने दी बड़ी कमाल दी 3 लीटर प्लस सारा जानवर है। पहले सूए ते 5 तक जाएगी तो इंशाल्लाह 3 लीटर प्लस तक जाएगी, क्योंकि साढ़े घर दी है। क्वालिटी तसल्ली नाल चेक कर लो। मोबाइल नंबर 0346 16 53 409। थान गुल्ला चेक करो माशाल्लाह बड़ी वेथ वाला थान, मोटा थान, पहला सूआ ते बड़े माशाल्लाह कमाल दा जानवर है। ते डिमांड 7,20,000 रुपया है। कमेंट सैक्शन में अपनी राय का इजहार भी करना है। मौके उत्ते आके तुसी चेक कर सकते हो। वीडियो में शायद एडा खूबसूरत जानवर ना हो, तो मौके उत्ते बड़े खूबसूरत जानवर है। तो मेरे चैनल ते नवे होने वाले भरा मेरे चैनल को सबसक्राइब लाइक तो शेयर कर लो, ताकि तुहाडे तक हर आने वाली वीडियो पहुँच सके। अल्लाह हाफिज़।